नमस्कार, मैं हूं उमेश सोनी और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बुरा न मानो होली है। इस बार हम होली कवियों के साथ मनाने जा रहे हैं और इस बार की होली इसलिए भी खास है क्योंकि इस होली में चुनावी रंग भी मिला हुआ है, तो बेहद खास हो जाती है ये होली। और परिचय कराने के लिए मैं शेख आजाद जी से कहूँगा एक बार कवियों को परिचय करा दे और कार्यक्रम शुरू करें। होली के रंग कवियों के साथ आज हमारे बीच में बहुत ही मशहूर शायर डॉक्टर मकीन कोची भी हमारे बीच में तशरीफ रखते हैं। साथ ही साथ नेहा चातरा बहल चाहत जो एक श्रृंगार की बहुत बड़ी कवित्री हमारे बीच में उपस्थित है। बहुत बढ़िया। हास्य के बड़े कवि और देश का प्रख्यात नाम सत्यप्रकाश ताम्रकार हमारे बीच उपस्थित हैं, जो आज के कार्यक्रम की सदारत भी फरमा रहे हैं। साथ ही साथ कानपुर से हमारे बीच में वैभव दुबे, जो गीतों का जैसे राजकुमार भी कहा जाता है, वो भी उपस्थित है। साथ ही साथ ओच का एक बहुत बड़ा नाम जो सुल्तानपुर से हमारे बीच में मौजूद हुआ है, संजीव दुबे। अभी आप इन सभी कवियों के साथ होली के रंग चुटीले व्यंग सुनने के लिए यहाँ तैयार रहें। मैं चार पंक्तियाँ यूँ पढ़ता हूँ कि घर में हमारे आजकल खुशहाली नहीं है, घर में हमारे आजकल खुशहाली नहीं है, क्या बात है? कुछ दिन बचे हैं होली के तैयारी नहीं है, और बेटी हमारी हमसे बस इसलिए खफा, बेटी हमारी हमसे है इसलिए खफा, खेलने को पास में पिचकारी नहीं है। क्या बात है? क्या बात है? मैं इन पंक्तियों के साथ डॉक्टर मकीन कोचवी जी से आग्रह करूंगा कि वो आए और अपना काम पाठ प्रारंभ करें। जी माइक दे दीजिए। इजाजत है? जी बिल्कुल इजाजत है। आइए, सबसे पहले तमाम दर्शकों को होली की शुभकामनाएं और साथ में इलेक्शन की भी शुभकामनाएं। इलेक्शन सर पे है। आइए, सबसे पहले चार मिसरे हाजिर करता हूं। इलेक्शन एक जिम्मेदारी भी है और इसको बड़े जिम्मेदारी के साथ सबको वोट करना चाहिए। आइए, चार मिसरे हाजिर करता हूं। वफा उल्फत रवादारी को रखना, क्या बात है? वफा उल्फत रवादारी को रखना, अना की दूर बीमारी को रखना। वफा उल्फत रवादारी को रखना, अना की दूर बीमारी को रखना, सियासत आएगी चेहरे बदल कर, क्या बात? मियाँ होशियार बेदारी को रखना। क्या बात है? क्या बात है? वाह, क्या बात है? आइए, होली का रंग, अब यहाँ से होली का रंग हाजिर करता हूँ। इलेक्शन आन खड़ा है द्वार, करो अब भला मेरे करतार। क्या बात है? इलेक्शन आन खड़ा है द्वार, करो अब भला मेरे करतार, दिला दो अद्धी पौआ चार, करे हम गली गली प्रचार। क्या बात है? जोगिरा क्या बात है? सारा, क्या बात है? वाह, दिला दो अद्धी पौआ चार, करे हम गली गली प्रचार। जोगिरा सारा एक और जोगिरा देखे, नहीं है मनमा कोई खोट, निकालो गांधी वाले नोट। नहीं है मनमा कोई खोट, निकालो गांधी वाले नोट, मिले अब दारू संग अखरोट, क्या बात है? लगा कर दारू देंगे वोट। जोगिरा सारा जोगिरा सारा। आइए, होली के रंग एक गजल के चंद शेर। नजर के तीर से, नजर के तीर पे धर के वो धार होली में, क्या बात? नजर के तीर पे धर के वो धार होली में, करेंगे दिल के परिंदे शिकार होली में। नजर के तीर पे धर के वो धार होली में, करेंगे दिल के परिंदे शिकार होली में, पलाश आग लगाने लगे हैं जंगल में। क्या बात है? पलाश आग लगाने लगे हैं जंगल में, किसी हसीन का करके सिंगार होली में। क्या बात है? क्या बात है? क्या बात है? पलाश आग लगाने लगे हैं जंगल में, किसी हसीन का करके शिकार सिंगार होली में, हवा महकने लगी है नशीले महुओं से, हवा महकने लगी है नशीले महुओं से, कली कली पे है छाया खुमार होली में। क्या बात है? क्या बात है? हवा महकने लगी है नशीले महुओं से, कली कली पे है छाया खुमार होली में, वो जिनकी दीद को आंखें ये हो गई पागल, वो जिनकी दीद को आंखें ये हो गई पागल, वो बंद बैठे हैं करके दयार होली में। क्या बात है? क्या वो बात है? जिनकी दीद को आंखें ये हो गई पागल, वो बंद बैठे हैं करके दयार होली में। और एक शेर ऊपर वाले के हैं सारे रंग, हर एक रंग में तेरा ही रंग शामिल है, हर एक रंग में तेरा ही रंग शामिल है, तेरे बिना है अधूरी बहार होली में। जमी है दोस्त ये महफिल मगर अधूरी है, जमी है दोस्त ये महफिल मगर अधूरी है, चले भी आओ तुम भी ना यार होली में। क्या बात है? क्या बात है? चले भी आओ न तुम भी यार होली में,
तमाम रंग बदन के निसार करके मकीन, तमाम रंग बदन के निसार करके मकीन, बतन की कोख में सो जाऊं यार होली में, नजर के तीर पे रख कर के धार होली में, करेंगे दिल के परिंदे शिकार। बहुत बढ़िया। बोल माइक। बहुत शानदार काव्य पाठ के बाद मैं अब उस श्रृंगार की कवित्री को यहाँ बुलाना चाहता हूँ जो अपने वाणी में, अपने शब्दों में प्यार का रस घोलती हैं इन 4 पंक्तियों के साथ कि दूरियां मिटेंगी और फासले भी होंगे कम। क्या बात है। दूरियां मिटेंगी और फासले भी होंगे कम, मिलो ईद के बहाने तुम, होली के बहाने हम। मैं नेहा चाचरा बहल चाहत से आग्रह करूंगा कि वो आए और अपना श्रृंगार का गीत से यहाँ होली के रंग में 4 चांद लगाएं। नेहा चाचरा। बहुत बहुत धन्यवाद। सभी दर्शक गणों को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और होली की अगर बात हो और राधा कृष्ण और ब्रिज का नाम ना लिया जाए तो वो त्योहार अधूरा माना जाता है। तो अपने गीत के माध्यम से मैं आपको ब्रिज का दर्शन कराने ले चलती हूँ। बिल्कुल बिल्कुल जरूर। और चलिए चलते हैं हम ब्रिज। स्वागत। गुलाबी हो गए सांवरे सरकार होली में, गुलाबी हो गए सांवरे सरकार होली में, है चहु दिशा में रंगों की फुहार होली में, है गली गली में खुशियों की बौछार होली में। आओ सजन हम तुम भी कर ले प्यार होली में। क्या बात है। होली में, होली में गुलाबी हो गए सांवरे सरकार होली में। कोई गीत मिलन के गाता है, कोई मृदंग बजाता है, इस दिन ब्रिज का हर ग्वाल ही गोपी को सताता है। क्या बात है। मेरा श्याम सलोना रंगों में देखो मुस्काता है, ब्रिज की बोली में घुलता है श्रृंगार होली में। क्या बात है। क्या बात है। गुलाबी हो गए सांवरे सरकार होली में। बहुत सुंदर। और मुझे ओढ़ चुनरिया होली में कान्हा को रिझाना है, मुझे ओढ़ चुनरिया होली में कान्हा को रिझाना है। जो रंग डाले घनश्याम मुझे उस रंग रंग जाना है। पिचकारी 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 जो चले जब कान्हा की अंग अंग को भिगाना है। तर जाऊंगी हो जाएगा उधार होली में। क्या बात है। गुलाबी हो गए सांवरे सरकार होली में। और कहते हैं भक्ति से प्रीत लगाते हैं, चलो होली मनाते हैं। भक्ति से प्रीत लगाते हैं, चलो होली मनाते हैं। श्रद्धा भक्ति और चाहत के रंगों को उड़ाते हैं। श्रद्धा भक्ति और चाहत के रंगों को उड़ाते हैं। रस श्याम नाम का पीते हैं, चलो खुशी लुटाते हैं। क्या बात है। रज धूल मिले तो हो जाए उधार होली में। रज धूल मिले तो हो जाए उधार होली में। गुलाबी हो गए सांवरे सरकार होली में। आओ सजन हम तुम भी कर ले प्यार होली में। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत शानदार गीत के बाद में हम चलते हैं ओज के एक वरिष्ठ कवि के साथ और उन्हें इन पंक्तियों से आवाज देते हैं कि हमने कहा जो नेता से कुछ आप बोलिए, उम्मीद की तराजू पर जज्बात तोलिए। नेताजी बोले संसद न बेच पाने का हमको मलाल है, एक बार फिर से दिल्ली जाने का ख्याल है। मैं संजीव दुबे से कहूंगा कि वो आए और अपना काव्य पाठ करें। बहुत बहुत धन्यवाद। सभी दर्शकों को
होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं एवं बधाई। सब जानते हैं कि होली में प्रेम का त्यौहार है, रंगों का त्यौहार है। यही मैं अपनी बात शुरू करता हूं कि धैर्य की परीक्षा मत लो, टूट भी सकता है। धैर्य की परीक्षा मत लो, टूट भी सकता है। हाथ से मूसल अचानक छूट भी सकता है। और इश्क करके बेवफाई यदि करोगे तो कोई सिर फिरा तुम्हें कूट भी सकता है। और हृदय में ना हो भावनाएं तो हर शब्द बेकार होता है। गंधहीन फूलों से कहाँ श्रृंगार होता है। और नख से सिक तक रहे लाज का आवरण, आंखों से ही प्रेम का इजहार होता है। 4 पंक्तियां और पढ़ता हूँ कि फूल सा मुस्कुराना दिल जीत लेता है। हवा का एक झोंका मन सींच देता है। रूप ऐसा कि लगे तू चांद पूनम का, जो सागर का हृदय भी खींच लेता है। और चूंकि इस होली के रंग में अगर चुनावी रंग ना हो तो मजा नहीं आएगा। मैं एक रचना पढ़ता हूँ कि जो मेरे दल में आएगा स्वच्छ स्वता हो जाएगा। जो भाई सारा समझिए आप, देखिए होली पे सब कुछ कहा जाएगा। जो मेरे दल में आएगा स्वच्छ स्वता हो जाएगा। राष्ट्रवाद की गंगा में हर पाप स्वयं धुल जाएगा। जो मेरे दल में आएगा स्वच्छ स्वता हो जाएगा। राष्ट्रवाद की गंगा में हर पाप स्वयं धुल जाएगा। और पढ़े लिखे प्रवक्ता सारे नए कसीदे गढ़ डालेंगे। कायाकल्प करेंगे उसका आस्तीन में पालेंगे। और गंधहीन फूलों को हम इत्र छिड़क महकाएंगे। गंधहीन फूलों को हम इत्र छिड़क महकाएंगे। चाहे कितने हो बदसूरत गीत प्यार के गाएंगे। और वर्कर सारे हैं अभ्यासी अपना गला कटाएंगे। अमित जी, वर्कर सारे हैं अभ्यासी अपना गला कटाएंगे। जोड़ तोड़ कर करके दिल्ली तक पहुंचाएंगे। और मौका बड़ा सुनहरा आया दल बदलू हो जाओ जी। मौका बड़ा सुनहरा आया दल बदलू हो जाओ जी। जैसे यहाँ आने को आए वैसे तुम भी आओ जी। वरना ईडी की चाबुक खाने को तैयार रहो। वरना ईडी की चाबुक खाने को तैयार रहो। अपने कर्मों का फल पाने को तैयार रहो। और एक गंभीर विषय पे कविता पढ़ना चाहता हूँ। हम सब जानते हैं कि भगवान राम अवध भूमि अयोध्या में विराजमान हो गए हैं। तो जगमग जगमग कर रहा अवध लला का धाम। जन्मभूमि पर आ गए दशरथ नंदन राम। और राम नाम ही सत्य है जान गया संसार। 2024 में फिर मोदी सरकार। लेकिन वास्तव में अमित जी, भगवान राम वास्तव में आ जाएं तो उनकी बात को कितने लोग मानेंगे। एक रचना में पढ़ता हूँ कि सच में राम अगर आ जाएं उनके पथ पर कौन चलेगा। सच में राम अगर आ जाएं उनके पथ पर कौन चलेगा। जिस सांचे में राम ढले थे उस सांचे में कौन ढलेगा। सच में राम अगर आ जाएं उनके पथ पर कौन चलेगा। जिस सांचे में राम ढले थे उस सांचे में कौन ढलेगा। सिंहासन को त्याग सहज ही फिर कौन विपिन में जाएगा। सिंहासन को त्याग सहज ही फिर कौन विपिन में जाएगा। राजमहल के भोग छोड़कर वह कंदमूल फल खाएगा। जिस मर्यादा पर रहे सदा उसका पालन कौन करेगा। सच में राम अगर आ जाएं उनके पथ पर कौन चलेगा। और परम प्रतापी रहे स्वयं जो किंचित ना दुरुपयोग किया। केवट को भी गले लगाया और समता का संदेश दिया। राम और केवट के जैसा प्रेम यहाँ पर कौन करेगा। सच में राम अगर आ जाएं उनके पथ पर कौन चलेगा। और राम स्वयं अवतारी अभिशाप मिटाने आए थे। राम स्वयं अवतारी अभिशाप मिटाने आए थे। धरती पर जो फैल रहा वह पाप मिटाने आए थे। कोई सूप न खा दे आमंत्रण पीछे कौन हटेगा। सच में राम अगर आ जाएं उनके पथ पर कौन चलेगा। और दया धर्म की बातें उनकी सारी हम तो जान रहे। दया धर्म की बातें उनकी सारी हम तो जान रहे। पर कितने हैं लोग आज भी उन बातों को मान रहे। सबरी के जूठे बेरों को बिहस बिहस कर कौन चखेगा। सच में राम अगर आ जाएं उनके पथ पर कौन चलेगा। और बंद नहीं है अब भी चलते दुष्ट जनों के कार्यकलाप। बंद नहीं है अब भी चलते दुष्ट जनों के कार्यकलाप। धरती पर जो दानव फैले रहे राक्षसी राग अलाप। किसमें इतना साहस जो उनका संहार करेगा।
सच में राम अगर आ जाएं उनके पथ पर कौन चलेगा, सच में राम अगर आ जाएं उनके पथ पर कौन चलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद। तो अगर सच में राम आ जाए तो उनके पथ पर कौन चलेगा। लगातार कविता जारी है, आप बने रहिए हमारे साथ। रुकते हैं छोटे से ब्रेक के लिए। नमस्कार, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे इस कार्यक्रम में। बुरा न मानो होली है, और लगातार हमारे कवि कविताओं के माध्यम से ये इशारा कर रहे हैं कि चुनाव में आखिरकार क्या होने वाला है और होली व्रत की कैसे खेली जाती है, ये भी बताने का प्रयास कर रहे हैं। शेख आजाद जी, आप किसको कविता पढ़वा रहे हैं? हमारे बीच गीतों का राजकुमार जैसे कहा जाता है, वैभव दुबे कानपुर से हमारे बीच में आए हैं और श्रृंगार की बहुत अच्छे गीत वो लिखते हैं। मैं उनसे आग्रह इन 4 पंक्तियों के साथ करना चाहता हूँ कि रास्ते में अब अकेला छोड़कर जाएगा कौन, रास्ते में अब अकेला छोड़कर जाएगा कौन, दिल में जब कोई नहीं दिल तोड़कर जाएगा कौन, और पनघटों पर राधिकाएं अब नहीं दिखती हैं शेख, सर पे रखी मटकियां फोड़कर जाएगा कौन। मैं वैभव दुबे से कहूंगा कि वो आए और अपना गीत यहाँ प्रस्तुत करें। बहुत बढ़िया। आप सभी दर्शकों का होली के इस पावन पर्व के लिए हार्दिक शुभकामनाएं प्रेषित करता हूं और सीधे एक मुक्तक से प्रारंभ करता हूं कि नाच गाना तेज बोली का मजा कुछ और है। नाच गाना तेज बोली का मजा कुछ और है, भीगती रंगों में टोली का मजा कुछ और है, और मस्तियां कुछ कम नहीं होती हैं सबके साथ, पर दोस्तों के साथ होली का मजा कुछ और है। और उन सभी दोस्तों को, आप सभी दोस्तों को आमंत्रित करता हूं, बुला रहा हूं कि चले आओ खुशी के संग होली आ गई देखो, चले आओ खुशी के संग होली आ गई देखो, लगाओ प्यार के सब रंग होली आ गई देखो, हवाओं में घुली खुशबू है गुजिया और पापड़ की, हवाओं में घुली खुशबू है गुजिया और पापड़ की, चलो मिल कर करे हुड़दंग होली आ गई देखो, चलो मिल कर करे हुड़दंग होली आ गई देखो। और होली का पर्व है और प्यार की बात ना हो, प्रेम की बात ना हो, ये संभव नहीं है। मैं प्यार की बात से प्रारंभ करता हूँ कि नहीं लगते किसी नेता से कम मुझको सनम तुम भी, नहीं लगते किसी नेता से कम मुझको सनम तुम भी, कई वादे तो करते हो कोई पूरा नहीं करते, कई वादे तो करते हो कोई पूरा नहीं करते। और एक गीत पढ़ता हूँ प्रेम का। आप सभी लोग रंगों से होली खेलेंगे और मैंने प्रेम के जिन रंगों से होली खेली है वो आप सबके बीच रखता हूँ, सुनिएगा। कि दिल से दिल यूं मिल गए धड़कन रंगोली हो गई, दिल से दिल यूं मिल गए धड़कन रंगोली हो गई, सांसों की गति अनगिनत फूलों की टोली हो गई, दिल से दिल यूं मिल गए धड़कन रंगोली हो गई, सांसों की गति अनगिनत फूलों की टोली हो गई। और जब किया इज़हार उनकी शर्म से नजरें झुकी, जब किया इज़हार उनकी शर्म से नजरें झुकी, देख कर गालों का रंग बस मेरी होली हो गई, देख कर गालों का रंग बस मेरी होली हो गई, मेरी होली हो गई उनसे ठिठोली हो गई, देख कर गालों का रंग बस मेरी होली हो गई। और जुल्फ काली रंग गोरा और गुलाबी होठ थे,
जुल्फ काली रंग गोरा और गुलाबी होठ थे, रंग लिए थे अंग बदन के या चुनावी वोट थे, कि जुल्फ काली रंग गोरा और गुलाबी होठ थे, रंग लिए थे अंग बदन के या चुनावी वोट थे, और नीली आंखों में उतर कर आँख में चोली हो गई, देख कर गालों का रंग बस मेरी होली हो गई। और कि लाल चूड़ी धानी चूनर और बसंती सूट में, कल्पना देखिए कि लाल चूड़ी धानी चूनर और बसंती सूट में, यूं लगे कि रंग सारे आ गए एक रूट में। और उस पे बोली क्या कहें मिस्री की ढेली हो गई, देख कर गालों का रंग बस मेरी होली हो गई, मेरी होली हो गई उनसे ठिठोली हो गई, देख कर गालों का रंग बस मेरी होली हो गई। और हमारे बीच देश के बहुत बड़े नाम शेख आजाद जी, आजाद अनजान जी हमारे साथ विराजमान हैं, जो अभी संचालन कर रहे थे। मैं उनको इन पंक्तियों से आवाज देता हूं कि मैं सही पंक्तियां चुन लूं उनके लिए। कि देखिए इतने बड़े कवि हैं कि उनके लिए पंक्तियां नहीं मिल रही हैं। स्वागत है उनका, एक बार दे दीजिए। क्या बात है कि चमन बनकर महकता है तुम्हारा प्रेम ही तो है, चमन बनकर महकता है तुम्हारा प्रेम ही तो है, परिंदों सा चहकता है तुम्हारा प्रेम ही तो है, जो जुगनू सा चमकता है भला वो प्रेम कैसा है, जो सूरज सा चमकता है तुम्हारा प्रेम ही तो है। एक बार आजाद अनजान जी का बहुत बहुत स्वागत है। होली के रंग कवियों के संग इस कार्यक्रम में मैं आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूं और सभी देशवासियों से ये आग्रह करता हूं कि त्यौहार हंसकर मिलजुल कर मनाएं। लीजिए ये 4 पंक्तियां मैं यहाँ से प्रस्तुत करता हूं कि किसी से भी न दुनिया में अब उम्मीदें वफा रखना, किसी से भी न दुनिया में अब उम्मीदें वफा रखना, अगर मंजिल की चाहत है बनाकर हौसला रखना, किसी से भी न दुनिया में अब उम्मीदें वफा रखना, अगर मंजिल की चाहत है बनाकर हौसला रखना। और एक शेर यूं हुआ है कि मसीहा जब कहें खुद को शहर को लूटने वाले, मसीहा जब कहें खुद को शहर को लूटने वाले, दिखाने के लिए आज़ाद उनको आईना रखना, दिखाने के लिए आज़ाद उनको आईना रखना है। एक छोटा सा गीत मैं आज यहाँ प्रस्तुत करने जा रहा हूँ और वो गीत का संदर्भ थोड़ा सा ये है कि एक ग्रामीण क्षेत्र की महिला है, उसका पति बॉर्डर पर तैनात है और वो गीत में कुछ अपने जज्बात लिखती है। लीजिए गीत मैं यहाँ हाजिर करता हूँ। कोई आया ना संदेश, न कोई चिट्ठी आई है, न कोई चिट्ठी आई है, कोई आया ना संदेश, न कोई चिट्ठी आई है, तुम जब से गए परदेश खबर ना कोई आई है। गीत का पहला बंद देखिए। कैसे हो तुम खत में लिखना, सब याद तुम्हारी करते हैं, कैसे हो तुम खत में लिखना, सब याद तुम्हारी करते हैं, शाम हो या फिर सुबह हो सब बात तुम्हारी करते हैं, अम्मा का भी हाल अजब है, चुप चुप सी अब रहती हैं, जागते सोते अब तो बस
नाम तुम्हारा रटती हैं। अपने घर का हाल जानने, अपने घर का हाल जानने बहना भी घर आई है। तुम जब से गए परदेश खबर ना कोई आई है, खबर ना कोई आई है। मुन्ना भी अब पढ़ने जाता, रोज ही घर पर पढ़ता है। कोई खिलौने उसको ला दे, रोज ही जिद वो करता है। मुन्ना भी अब पढ़ने जाता, रोज ही घर पर पढ़ता है। कोई खिलौने उसको ला दे, रोज ही जिद वो करता है। मुनिया भी अब दौड़ लगाती, पापा पापा करती है। जब भी जिद पर अड़ जाती, वो घर से बाहर भगती है। कैसे उनको हम समझाएं, कैसे उनको हम समझाएं, याद हमें भी आई है। तुम जब से गए परदेश खबर ना कोई आई है, खबर ना कोई आई है। उसके दिल के दर्द को उसने अपने इन 4 पंक्तियों में कहने की कोशिश की है। संग सहेली भी कहती अब कैसा हाल तुम्हारा है, संग सहेली भी कहती अब कैसा हाल तुम्हारा है। कैसे उनको हम समझाएं, कैसा हाल हमारा है। पल भर नींद न आती मुझको, सारी रात ही जगती हूँ। मुन्ना मुनिया जब भी रोते, उनको थपकी देती हूँ। क्या समझे हो तुम भी अब तक, क्या याद हमें नहीं आई है। तुम जब से गए परदेश खबर ना कोई आई है, खबर ना कोई आई है। कैसे हो तुम जल्दी लिखना, कैसा हाल तुम्हारा है। कैसे हो तुम जल्दी लिखना, कैसा हाल तुम्हारा है। हो जाए तो जल्दी आना, फिर देखो हाल हमारा है। हो जाए तो जल्दी आना, फिर देखो हाल हमारा है। तुम बिन सूना सब जग लगता, तुम बिन सूना सब जग लगता, याद तुम्हारी आती है। होली हो या पड़े दिवाली, हमको खूब रुलाती है। होली हो या पड़े दिवाली, हमको खूब रुलाती है। और लिखूं मैं चिट्ठी में क्या, दिल में बाढ़ सी आई है। तुम जब से गए परदेश खबर ना कोई आई है, खबर ना कोई। चिट्ठी लिखते हुए उस महिला को ये लगता है कि मैंने क्या लिख दिया, हमारा पति तो बॉर्डर पर तैनात है। तो वो अपने जज्बात लिखती है कि देखिए, घर से ज्यादा चिंता देखो भारत माँ की करना तुम। घर से ज्यादा चिंता देखो भारत माँ की करना तुम। घर में तो सब ठीक ठाक है, ना दुश्मन बचने देना तुम। गर्व करूंगी जीवन भर में, जो देश का मान बढ़ाओगे। दुश्मन छाती छलनी करके जो उनको मार गिराओगे। याद करेगी सारी दुनिया जो तुमने शहादत पाई, जो याद करेगी सारी दुनिया जो तुमने शहादत पाई। जो बहना और बेटी के संग में माँ की लाज बचाई। जो जब भी आना शान से आना, ये तुमको मेरी दुहाई है। तुम जब से गए परदेश खबर ना कोई आई है, खबर ना कोई आई है। हमारे बीच हास्य का एक बहुत बड़ा नाम सत्य प्रकाश ताम्रकार, जो पूरे देश में विख्यात है अपनी कविताओं के लिए, वो मौजूद हैं। मैं उनसे कहूंगा कि वो आएं और अपना काव्य पाठ करें। धन्यवाद शेख आजाद जी। आप सबको होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मित्रों, होली का त्यौहार मस्ती का त्यौहार है और इस मस्ती में
होली अगर खेलना है और साली ना हो तो फिर कैसे? होली सबसे पहले साली के साथ खेली जाती है। 4 पंक्तियां देखिए, और ऐसा व्यक्ति होली खेल रहा है जिसके कई सालियां हैं, 7-8 सालियां हैं, अब होली खेलना है तो क्या होता है सुनिएगा साहब। 4 पंक्तियों में रख रहा हूं कि मजा होली के रंगों का तो साली लूट जाती है। मजा होली के रंगों का तो साली लूट जाती है, जो पकड़ो दूसरी यारो तो पहली छूट जाती है। मजा होली के रंगों का तो साली लूट जाती है, जो पकड़ो दूसरी यारो तो पहली छूट जाती है। और मोहल्ले से परे जाकर, सूत्र दे रहा हूं लिख लेना, कि मोहल्ले से परे जाकर बड़े आंखें लगा लो तुम। मोहल्ले से परे जाकर भले आंखें लड़ा लो तुम, पड़ोसन को अगर देखो तो बीबी रूठ जाती है। लेकिन देखिए आदमी की फितरत होती है भाई साहब। एक अभी बिल्कुल सही चीज सुनाऊं आपको, 4 पंक्तियां और सुनिएगा साहब, कि होली का माहौल है, बिल्कुल मस्ती से सुनिएगा बिल्कुल। कि होली के दिन सवेरे सवेरे दुबे जी को पत्नी ने गुलाल लगाई। होली के दिन सवेरे सवेरे दुबे जी को पत्नी ने गुलाल लगाई। बंदे ने 2 मिनट बाद छुड़ाई। बंदे ने 2 मिनट बाद छुड़ाई। थोड़ी देर में पड़ोसन ने रंग लगाया, बंदे ने दिन भर नहीं छुड़ाया। ये आपकी हंसी, आपके चेहरों की हंसी ही हमारा उद्देश्य होता है। लेकिन होली जहाँ मस्ती का त्योहार है, वहाँ हमारा एक सौहार्द का त्योहार भी है। दुबे जी का परिवार भी देख रहा है। एक सौहार्द का त्योहार है। तो अब ये मैंने नाम नहीं लिया कौन से दुबे इसलिए इनको बचने की रास्ता छोड़ दिया है। और सुनिए साहब, 4 पंक्तियां रखता हूं, आप यहाँ ये कार्यक्रम देख रहे हैं, और मस्ती के साथ साथ हमारे होली का त्योहार कितने सौहार्द की बात करता है, वो 4 मिसरे रखता हूं, सुनिएगा साहब। सुनिएगा साहब, कि वफा के रंग उड़ाओ कि आज होली है। वफा के रंग उड़ाओ कि आज होली है, अमन के फूल खिलाओ कि आज होली है। वफा के रंग उड़ाओ कि आज होली है, अमन के फूल खिलाओ कि आज होली है। वो हिंदू हो कि मुसलमान, सिख या ईसाई, वो हिंदू हो कि मुसलमान, सिख या ईसाई, सभी को दिल से लगाओ कि आज होली है। सभी को दिल से लगाओ कि आज होली है। सभी को दिल से लगाओ कि आज होली है। और अभी बात चल रही थी चुनाव की, तो एक 4 पंक्तियां मैं और रखता हूं, फिर अपनी वाणी को विराम देता हूं। चुनाव की घोषणा हो गई है। एक ग्रामीण व्यक्ति के उद्गार देखिए। एक गांव का व्यक्ति, चुनाव की घोषणा होती है तो जो उसने देखा वो व्यक्त करता है। सुनिएगा साहब, आचार संहिता लगी हुई है। बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, आप सुनिएगा। जो होता है मैंने वही परोसा है, कि देते नहीं है मरहम जो एक घाव में, देते नहीं है मरहम जो एक घाव में, वोटर खरीद लेते हैं बेभाव में। देते नहीं है मरहम जो एक घाव में, वोटर खरीद लेते हैं बेभाव में। और दीदार को तरसता रहा 5 साल गांव, दीदार को तरसता रहा 5 साल गांव। चौपाल पे नेताजी खड़े फिर चुनाव में, चौपाल पे नेताजी खड़े फिर चुनाव में। बहुत बहुत धन्यवाद। तो देखा आपने उत्तर प्रदेश की बुंदेलखंड की होली कैसी होती है, और कवियों के साथ खास तौर पर इस होली का त्योहार और भी रंगीन हो जाता है। एक शेर रखूंगा, उसके बाद कार्यक्रम को समाप्त करूंगा, कि आसमां में तारे बहुत हैं, बड़ी लंबी रात होगी। क्या बात? आसमां में तारे बहुत हैं, बड़ी लंबी रात होगी। क्या बात? मुसाफिर है हम भी, मुसाफिर है तुम भी, किसी मोड़ पर फिर मुलाकात होगी। क्या बात। बहुत